जोग जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक। पायकारा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु। चूलिया जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? राजस्थान। धुआंधार जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश। हुंदरू जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? झारखंड। कूचिकल जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक। दुग्धधारा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश। चित्रकूट जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? छत्तीसगढ़। दुदुमा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? ओडिशा। एलिफेंट जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? मेघालय।